एक दाम एक्स्ट्रा दूंगी बातें करोगे तो। मैंने तो उसे कुछ नहीं कहा। एक दाम एक्स्ट्रा दूंगी बातें करोगे तो। हमें गारंटी दो 150 का दाम दिया। ये गंदा मिट्टू है यार, बातें नहीं करता। ये कोई बात ना हुई, वैसे बोलते रहते हो। मैंने वीडियो बनानी है तो फिर आप चुप करके देखते रहते हो।